नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशीष लुनिया और आप देख रहे हैं ऑल टैलेंट सिविल। दोस्तों फाइनली हम आ गए हैं जनपद पंचायत, जो कि दोस्तों घर से लगभग 70 किलोमीटर की दूर पर ये पंचायत है जहां पे हमें काम करना है। और दोस्तों मुझे यहां पर आने में लगभग 2 घंटे का समय लग गया है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर रास्ता कच्चा भी था तो इस कारण मुझे ज़्यादा समय लगा है। तो देख सकते हैं यहाँ पर प्योर ब्लॉक की ट्राली खाली हो रही है और एक ट्राली में 800 नग एक ट्राली में प्योर ब्लॉक आए हुए हैं। तो यहाँ ये प्योर ब्लॉक हमें यहाँ पर लगाना है, तो लगभग 300 स्क्वायर मीटर या 400 स्क्वायर मीटर ये प्योर ब्लॉक लगना है यहाँ पर। और इसे हम लगाएंगे डस्ट के ऊपर, जो कि गिट्टी का चूरा होता है उसके ऊपर हम प्योर ब्लॉक लगाएंगे। और दोस्तों यहाँ पर हमने वाटर टैंक भी बनाया हुआ है, जो कि दोस्तों RCC की वाल है पूरी, तो सरिये बंध के यहाँ पे RCC पूरा किया हुआ है और प्लास्टर पॉलिश कंप्लीट कर दिया है और ऊपर से इसको छत भी डाल दिया है। तो लगभग दोस्तों इस टैंकर में एक टैंकर पानी आराम से यहाँ पे आ जाएगा, इस साइज़ के हिसाब से यहाँ बनाया है। और इसमें हमें मोटर भी रखना है 1 HP की, पानी के अंदर डालने वाली जो मोटर आती है वो हमें यहाँ पर रखना है। तो उसको भी दोस्तों लगाएंगे, जब उसकी भी वीडियो बनाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे ट्राली हमारी खाली हो रही है और यहाँ पे पानी की टंकी भी आपको दिख रही है, यहाँ से वहाँ पर पानी हमें सप्लाई करना है। और दोस्तों यहाँ पे हमारी ट्राली पूरी खाली हो चुकी है 800 नग की और डस्ट भी आ गई है, जो कि गिट्टी का चूरा जो होता है वो डस्ट आ गई है, इसके ऊपर हम प्योर ब्लॉक रखेंगे। तो दोस्तों एक प्योर ब्लॉक मुझे यहाँ पर 18 रुपये का एक प्योर ब्लॉक पड़ा है, एक प्योर ब्लॉक की कीमत 18 रुपये की है। तो आपके एरिए में दोस्तों शायद कम ज़्यादा हो सकती है, तो मुझे दोस्तों 18 रुपये का एक प्योर ब्लॉक है पड़ा है मुझे, जो कि आप इसकी क्वालिटी देख सकते हैं किस क्वालिटी का है। और दोस्तों हमें जो प्योर ब्लॉक लगाना है वो यहाँ पर लगाना है, तो उसकी वीडियो आपको इस जगह पर हमें ये प्योर ब्लॉक लगाना है, पूरे 300 स्क्वायर मीटर ये प्योर ब्लॉक इस जगह पर लगाना है। तो दोस्तों उसकी वीडियो बनाएंगे लगाते समय कि किस प्रकार ये प्योर ब्लॉक लगाते हैं। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।